हेलो गाइस, ये जीप का बस है। ये हमारे पास आई है। इसके ना गियर में आवाज़ आ रही है और देखते हैं गियर उतार के किस चीज़ में आवाज़ है, क्लच में है या फिर गियर में है। हमने पूरी फिटिंग खोल ली है। अब गियर हम नीचे उतार रहे हैं। चलो गाइस, हम गियर उतार रहे हैं नीचे। हेलो गाइस, सही में लगे हुए हैं ना। गियर बाहर आ गया। पता नहीं लग रहा, लेकिन दिखाना, उठाओ टैंक उठाओ करके। यहाँ नहीं लगी, कहीं ये गिरा है बस मामला। अच्छा, मैं सोच रहा कि तुम ऐसा हल्का सा पैर लगाने के लिए बोल रहा सिर्फ गियर छुड़ाने के लिए। चौड़ा वाला इससे कोई यूज करना चाहिए तुम। ये वाला इस पे जाते नहीं है। ये है ना, देखो उतारने के लिए तो बहुत टिक जाना चाहिए बस। चलो